स्वागत है आप सभी का इस चैनल में। मैं इस बाइक में जो पार्ट यूज करने वाला हूँ वो मेन स्टैंड, साइड स्टैंड, मेन बैरिंग, स्पॉकेट बैरिंग, दोनों ब्रेक शू, स्पॉकेट, हाफ एक्सल ब्रेक, ब्रेक शू, फिल्टर, हेडलाइट, क्लच प्लेट, प्लग, मेन स्टैंड जो कि इस तरह है। इसको खोल के भी दिखा देता हूँ आप सभी को मैं। उसके बाद में मेन रियल सॉकर भी चेंज कर देंगे, फुटरेस, रबड़ भी, और जो पार्ट इसमें ख़राब है उस सभी पार्ट को मैं इस बाइक में नया लगाने वाला हूँ। मोबिल, वाइजर, इस बाइक को पेंट भी करने वाला हूँ मैं। इसमें आप सभी को पूरा फुल फिटिंग का वीडियो दिखाने वाला हूँ। आप सभी इस वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहें। स्किप करेंगे तब आप सभी समझ नहीं पाएंगे वीडियो। ये प्राइमरी गियर है, इसको भी मैं चेंज करने वाला हूँ। देखते रहिए आप सभी इस वीडियो को पूरा लास्ट तक। चलिए बनाने की प्रोसेस स्टार्ट करते हैं।